अभी फिर से ऑफ रोडिंग देखने को मिल गया। अरे बाप रे, नहीं चाहिए क्योंकि हाई बीम में बहुत दिक्कत होती है। ओ भाई रिएक्शन देखो, सामने सब लोग देख रहे हैं। तो हेलो यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सभी लोग? होप कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। अभी टाइम रात के बज रहे हैं 10 और हम लोग निकले एक छोटा सा भाई शॉर्ट स्पिन के लिए। और सबसे पहले कमेंट सेक्शन में बताओ जो कि ये RS के मिरर्स हैं ये कैसे लग रहे हैं। हम लोगों ने अभी रिसेंटली लगाए हैं और अभी हम लोगों ने एग्जॉस्ट का DB किलर निकाला हुआ ताकि साउंड बढ़िया सी है, लाउड सी। अभी मैंने अपना बाइक का जो मीटर वाला इशू था ना वो तो सॉल्व करवा लिया था। जो ये एक एरर आ रहा है इसके अंदर, बट पता नहीं ये क्यों आ रहा है। कभी ये आता है, कभी ये फिर से गायब हो जाता है। क्या बात है जी भाई, क्या साउंड आ रहा है ना इस टाइम पर, पूरा वाइब्रेशन कर रहा है भाई। इस बाइक के अंदर रॉ पावर पता है क्यों फील होती है? क्योंकि इसके अंदर ना वाइब्रेशंस आती हैं यहाँ से। मतलब जो इसके डैशबोर्ड में वाइब्रेशन आती है वो अच्छी नहीं लगती है, बट जो यहाँ से वाइब्रेशन आती है ना इसके टैंक साइड से, वो इस बाइक को पूरा रॉ पावर फील करवाता है। क्या बात है जी। 15 के बाद हम लोग जाने वाले हैं अपना कैंपिंग राइड पर। तो बहुत ही मज़ेदार वीडियोस आने वाले हैं, अपकमिंग वीडियोस जो होने वाली हैं। अभी अपन को एक ना अच्छा सा हेलमेट लेने की ज़रूरत है क्योंकि मेरे हेलमेट को काफ़ी ज़्यादा टाइम हो चुका है एंड इसके अंदर ना काफ़ी हवा आती है जब मैं हाई स्पीड पर बाइक चलाता हूँ। अभी यहाँ पीछे बारिश आई थी ना 2 दिन, तो यहाँ पर फिर से फुल पानी भर चुका था। यहाँ पर देखो पूरा कीचड़ कीचड़ हुआ पड़ा है। तो यहाँ से पहले आराम से एक बार निकाल लेते हैं, थोड़ा सा स्पीडिंग करेंगे। ये देखो भाई कितना पानी है यहाँ पर, पूरी बाइक स्लश से भर जाएगी। बाकी यार अपना YouTube चैनल ना काफ़ी ज़्यादा डाउन चल रहा है, व्यूज़ बिल्कुल भी नहीं आ रहे वीडियोस पे। वही बात है ना यार, अगर मान लो हम किसी चीज़ को, YouTube भी ना यार दुकान की जैसे ही है, अगर मान लो हम लोग दुकान नहीं खोलेंगे 10 दिन या 15 दिन तो कोई भी कस्टमर आने से डरेगा। तो यही मेरे साथ हुआ है। तो फिलहाल इसीलिए यार व्यूज़ वगैरह थोड़े कम आ रहे हैं। देखते हैं बहुत ही जल्द रिकवरी करेंगे। अब धीरे धीरे कर वीडियोस का शेड्यूल बना रहा हूँ मैं। अभी नाइट राइड पर भी मैं इसीलिए आया हूँ ताकि यार वीडियोस का ज़्यादा टाइम पीरियड ना हो। मतलब हफ्ते में 1-2 वीडियोस तो एटलीस्ट डालो। अपना यूट्यूब चैनल जो है मैं चालू रखूँ, उस पर वीडियोस डालता रहूँ। बाकी जो मिरर्स की लुक आ रही है यार वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। फिर मैं वाइज़र अगर बंद कर रहा हूँ ना तो एक छोटी सी दिक्कत आ रही है मेरे को, रात में चलाने में थोड़ी सी होती है दिक्कत। बाकी क्या कर सकते हैं अब। और कल मैं इस बाइक के ना सबसे पहले हॉर्न ठीक करवाऊँगा। इसमें हॉर्न पता नहीं क्या दिक्कत आई है, हॉर्न बहुत ज़्यादा बेकार चल रहे हैं इस टाइम पर। रात को ना ट्रक वालों से बच के चलाया करो यार, ये बहुत ज़्यादा खतरनाक होते हैं। और ये देखो भाई बीच में घुसा दे मेरे। बाकी मैं सच में बता रहा हूँ यार, 15 तारीख के बाद हम लोग जाने वाले हैं अपनी कैंपिंग राइड पर और पूरी मज़े से, पूरी प्लानिंग से इस राइड को हम लोग करने वाले हैं। और एकदम एक्सट्रीम लेवल की कैंपिंग इस बार होने वाली है। तो लोकेशन का नाम अभी इसीलिए नहीं बता रहा क्योंकि यार फिर सस्पेंस जो है वो ख़त्म हो जाएगा। लोकेशन एक नंबर है, आप सभी लोग देखोगे ना आप लोग कहोगे कि क्या लोकेशन दिखा दी भाई। कि देखो यार इस टाइम कोई अपना भाई बंधु है नहीं जो मेरे साथ राइड करे, तो अपने दूर दूर के ही भाई बंधु हैं जो कि हमारे साथ अच्छे से राइड करते हैं। कि फ़िलहाल अभी मैं जहाँ पर मैं रहता हूँ वहाँ से मैं अकेला ही राइड कर रहा हूँ, तो ठीक है अकेले में भी मज़ा आता है, कोई दिक्कत नहीं होती है। भाई साहब एग्जॉस्ट में अगर क्रैकल्स होते ना मज़ा आ जाता, बट आई थिंक ये फ्यूल इंजेक्टर बाइक है तो इसी करके जो है एग्जॉस्ट से क्रैकल्स नहीं निकलते हैं। अरे जो साउंड आ रही है ना यार इस टाइम एग्जॉस्ट में, पता नहीं गोप्रो अच्छे से कैप्चर करता है कि नहीं करता, बट जो सुकून मिल रहा है इस टाइम बाइक राइड करके, मज़ा सा आ रहा है।
2 साल रुक जाओ, ऐसा अपग्रेड करेंगे। अभी मैं बोलना नहीं चाहता, वो चीज़ मैं सोच रहा हूँ इन फ्यूचर, ऐसा अपग्रेड करेंगे, मज़ा आ जाएगा आप सभी को देख के। भगवान करे जल्दी से हमारा यूट्यूब चैनल अच्छे से फिर से ग्रो करना शुरू हो जाए। देखो यार, मैं तो एक ही चीज़ बोल सकता हूँ कि अगर प्लीज़ यार मेरी वीडियो पर कोई भी नया बंदा आ रहा है तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर छोड़ा करो यार। एक छोटा सा दिल ही स्पैम कर दिया करो कमेंट सेक्शन में, तो मेरे को बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है। एंड कुछ ही माइक्रो सेकंड्स लगते हैं सब्सक्राइब करने में, तो कर दिया करो गाइज। हेलमेट में ऐसे आवाज़ गूंज रही है भाई साहब, मज़ा आ रहा है फुल। अभी एक मेरे को माउंट देखना है अपने गोप्रो के लिए। या तो मैं देखूंगा इस वाले मिरर पर लगाऊंगा, यहाँ तो देखते हैं कैसे लगाऊंगा। मेरे को समझ नहीं आ रही यार, क्योंकि ना RS 200 के हैंडल में बिल्कुल भी जगह नहीं है गोप्रो फिट करने की। तो मेरे को एक ऐसा एंगल चाहिए जिससे मेरा ना फेस कैम दिखे यार आप सभी लोगों को। तो इसी मंथ में आपको बहुत ही बढ़िया सरप्राइज़ देने वाला हूँ मैं, आप लोग खुश हो जाओगे। बस भगवान वो काम मेरा जल्दी से कर दे तो अच्छा है। तो देखते हैं कितने लोग कमेंट सेक्शन में ना सही गैस करेंगे कि नया सरप्राइज़ क्या आने वाला है। तो जी, तो यहाँ पर हम लोग पहुँच चुके हैं मेन हाईवे पर, और यहाँ से देखते हैं हम लोग कहाँ का रास्ता चुनते हैं अपना छोटा सा एक बढ़िया सा शॉर्ट स्पिन के लिए। तो पुलिस वाले ना खड़े हों, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी पुलिस वाले खड़े होते हैं। हाईवे पे ना यार वैसे लो बीम चलानी चाहिए, क्योंकि हाई बीम में बहुत दिक्कत होती है। वही रिएक्शन देखो, सामने सब लोग देख रहे हैं। लेट्स गो। अरे बाप रे, वाह जी वाह। थोड़ा आज रैश ड्राइव करने का मन कर रहा है, तो इसीलिए थोड़ा सा हम लोग रैश चला रहे हैं। बाकी आप सभी को पता है वैसे मैं इतनी रैश चलाता नहीं हूँ कभी भी। एग्जॉस्ट ने बाकी दिल खुश कर दिया भाई साहब। पता नहीं मेरे को आज इतनी ज़्यादा बाइक की साउंड बहुत प्यारी लग रही है यार। बस मेरे को ये डर है कि मैं ना वाइजर बंद कर कर चला रहा हूँ और मेरे को इस टाइम कुछ भी नहीं दिख रहा है, मैं अंधाधुंध ऐसे ही चला रहा हूँ। अभी यहाँ पर अगर जानवर एकदम से आ सकता है, तो इसीलिए थोड़ा सा ध्यान से चलाएंगे। ये क्या कर रहे हो अंकल जी? इन्होंने लगता है भाई शराब पी रखी है। अभी फुल थ्रोटल देने वाले हैं हम लोग, सो लेट्स गो। चलो भाई भाई बाइक ने आग छोड़ी यार, कैप्चर नहीं हो पाया पर वो।
भाई मैं कहता हूँ रोज बाइक चलाया करो, चाहे थोड़ी सी चलाओ बट चलाओ यार। थोड़ा सा अगर यार विंड नॉइस आ रहा हो ना तो माफ़ करना, क्योंकि इस टाइम मैंने वाइज़र फुल ओपन किया हुआ है। और यार ये गायें बेचारी को देखना यार। सो एक बारी मैं आपको अपना आरएस का लुक दिखा देता हूँ फ्रंट से, कि जो लुक है वो कैसा लग रहा है। सो मिरर्स काफ़ी ज़्यादा प्यारे लग रहे हैं। बाकी यार आरएस तो यार जान है यार अपनी, देख रहे हो, मतलब फॉग लाइट्स वगैरह मैंने सब नीचे अपना इंस्टॉल करवा रखा है। और इस टाइम बाइक फुल गर्म हो चुकी है भाई, क्योंकि फुल हम लोग आरएस को पेल रहे हैं इस टाइम। यो मैन, भाई ये इतना गंदा पेट्रोल पंप है ना, इस पे इतना बड़े बड़े स्कैम करते हैं लोग। अभी फिर से ऑफ रोडिंग देखने को मिल गया। अरे बाप रे, मैं अभी बीच में फंस गया था ट्रक और गाड़ी के, वो तो अच्छा हुआ। अरे फिसलने लगी बाइक। ये रोड की ना पूरी ऐसी तैसी हो चुकी है। जब तक यहाँ पर रोड नहीं बनेगा ना तब तक यहाँ पर पानी आता रहेगा। और ये देखो भाई पूरा यहाँ पर मेरी बाइक चल चुकी है। कितना चली है देखें, मैंने भी नहीं देखा यार। 19,220 किलोमीटर चली है अभी हमारी बाइक। सो चेन सेट की बारी भी आने वाली है। जब तक चल रहा है चलाते हैं, नहीं तो फिर चेंज करवाना पड़ेगा। तो मज़े में सोऊंगा मैं, और सुबह फिर उठ के फिर से शॉप पे, फिर वही रूटीन चालू। ये तो यार मेरे को कुछ ना सिस्टम ऐसा बिठाना पड़ेगा कि आपको भी टाइम दे सकूं और अपने कस्टमर्स को भी टाइम दे सकूं। इनकी बजाज वालों की इतनी घटिया ब्रेक है ना पिछली, मतलब ब्रेक लगती ही नहीं है। यही था यार छोटा सा व्लॉग या मोटो व्लॉग जो भी कह लो। थोड़ा रिलैक्स होने के लिए निकला था घर से, और आप सभी लोगों से इंटरेक्शन भी हो जाती है। देखो कमेंट सेक्शन में कमेंट छोड़ना बहुत ज़रूरी चीज़ है, तो वो चीज़ प्लीज़ करना। और लाइक एंड सब्सक्राइब तो करना ही करना है ज़रूर से। ये अभी फ़िलहाल अपनी कल इस वीडियो की करेंगे एडिटिंग सुबह, फ़िलहाल तो क्योंकि मैं थक चुका हूँ। और जिसने इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया, इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लो ताकि लाइव अपडेट्स के लिए। सो मिलते हैं मेरे आप सभी को नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय बाय।